इस वीडियो में आप महसूस करेंगे गांव की शांत और सुकून भरी जिंदगी को। हरे भरे पेड़, खुले आसमान और ताज़ी हवा का एहसास मानो मन को छू जाता है। यहाँ हर कोना प्रकृति की सुंदरता से भरा है। कहीं पक्षियों की चहचहाहट सुनाई देती है, तो कहीं पत्तों की सरसराहट दिल को सुकून देती है। गांव की मिट्टी की महक, सुबह की ठंडी हवा और खेतों की हरियाली हमें याद दिलाती है कि असली खूबसूरती सादगी में छिपी होती है। इस प्यारे से दृश्य में शांति भी है, अपनापन भी, और वो एहसास भी जो शहरों की भीड़ में कहीं खो जाता है। आइए, कुछ पल के लिए इस प्राकृतिक